नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता 24 खबर और इस वक्त की बड़ी खबर मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं। आज रातपुर मेन चौक का देख सकते हैं, बारिश के कारण यहां पे जाम लग चुका है और किस हिसाब से यहां पे आप देख सकते हैं, बारिश तेज़ होने के कारण यहां सड़कों पे पानी लग चुका है और मौसम भी देख सकते हैं बैकग्राउंड में किस हिसाब से ख़राब है। और अभी तक आप देख सकते हैं यहाँ पे गाड़ी घोड़ा सब बारिश में भीग चुका है। लोग भी यहाँ पैदल यात्री कर रहे हैं, भीग भीग के कर रहे हैं और देख सकते हैं इस हिसाब से पानी कितना लग चुका है रोडों पे और जाम ये पूरा लग चुका है, दूर दूर तक जाम लगा हुआ है। जय हिंद, जय भारत।